एक गुलाब था बैठा सन्नाटे में, कांच के मर्तबान में थी उसने अपनी दुनिया बसाई। मर्तबान उसे आंधी से बचाता, दुनिया के शोर से दूर ले जाता। मर्तबान ही था सच्चा उसके लिए, उसके परी की दुनिया उसे झूठ नजर आई। फिर एक दिन दूर क्षितिज से एक नीले रंग की तितली आई, झूमती लहराती अपने धुन में मदमस्त, अल्हड़ सी जा बैठी वो मर्तबान पे। और ये बात गुलाब को बिल्कुल भी रास न आई। वो चीखा कि ये क्या बदतमीजी है, तुमको जरा सी भी शर्म ना आई? तुमने क्या पूरे ब्रह्मांड को अपना घर समझ रखा है? जब जहां चाहा मुंह उठाए बैठी चली आई। इस पे वो तितली मुस्कुराई, बोली कि और नहीं तो क्या, पूरा ब्रह्मांड मेरा घर ही तो है। मेरा हक है इस ब्रह्मांड पे, लेकिन आधिपत्य की दृष्टि से नहीं, प्रेम की दृष्टि से। गुलाब हंसा और बोला, प्रेम? ये क्या बेतुकी बात है भला? अगर तुमने ये सोच के जीवन व्यतीत किया है तो तुमने केवल खुद ही को है छला। इस पे तितली हंसते हुए बोली, प्रेम छल नहीं है, मुक्ति है। हर कैद, हर छलावे को तोड़ देने की शक्ति है। और हो सकता है मेरे ये बात तुमको नाकाबिले बर्दाश्त हो, परंतु प्रेम के अभाव में ही तुम्हें इस कांच से आसक्ति है। अच्छा चलो मैंने खुद को छला हो सकता है ये मेरी कला हो। तुमने आखिर खुद को क्या कहानी बतलाई है अब तक? अपनी प्यारी सी सुगंध को, अपनी मुरझाते हुए पंखुड़ियों को, अपने कांटों को, अपने रस को तुम आखिर शीशे में रखोगे कब तक? इस पे गुलाब तमतमाया और भड़क के बोला, ये ब्रह्मांड होगा तुम्हारा घर ये मेरा कभी ना था। मैं कांपा हूं, थरथराया हूं, हदसा हूं। तुम्हें क्या मालूम, तुम्हें कब किसी बात का कोई डर था? इस कांच ने मुझे आस दी, मुझे घर दिया, मुझे सांस दी, बचाया आंधी और तूफानों से, बचाया निर्दयी इंसानों से। जब तुम्हारे जीवन पे आएगी तुम्हें तब पता चलेगा, रोशनी की भीख मांगोगे जब सूर्य ढलेगा। तितली फिर उत्तेजित हुई और बीच में ही गुलाब की बात काटते हुए बोली, इतना डरते हो तो कल नहीं आज मर जाओ। मरना बेहतर होगा, इससे पहले तुम इस कांच में सड़ जाओ। तुम्हें सिर्फ ये दिखा कि इस कांच ने तुम्हें आस दी, बदले में तुमसे क्या लिया ये तुम नहीं देख पाए। नहीं सुख प्राप्त हुआ तुम्हें जो होता है जब कोई प्रेमी अपने प्रेम को गुलाब देता है। रह गए तुम वंचित ईश्वर के चरणों में अर्पित होने के सुख से। ना किसी जूड़े का घमंड बने, ना किसी के शरीर को सुगंधित करने का जल बन पाए। इस कांच ने तुमसे हर रंग छीने जो समस्त ब्रह्मांड को भाए। और बातें तीखी तब लगती हैं जब उसमें थोड़ी भी सत्यता होती है, वरना तो गली में कुत्ते भौंकते ही हैं, हाथी को किस बात की भला व्यथा होती है। और माफी चाहूंगी अगर मेरे शब्द तुम्हें तीर लगे तो, पर तोड़ दो ये कांच अगर खुद के प्रतिबिंब में कोई वीर दिखे तो। मैं नहीं दावा करती हूँ कि मैं तुम्हारी शुभ चिंतक हूँ कि नहीं, पर यह कांच तुम्हारा दोस्त नहीं, इसका दावा जरूर है। बाकी दुनिया में आओ, मिलो सबसे, प्रेम यहाँ भरपूर है। अब मैं इजाजत चाहूंगी, जाना मुझे कहीं दूर है। लेकिन तितली के इतना कहते ही उड़ने लगा गुलाब के चेहरे का नूर है। उधर तितली के पंख फड़फड़ाए और इधर गुलाब के हृदय में उठा कंपन। थोड़ी ही दूर उड़ी थी तितली की अकस्मात उसे सुनाई दिया गुलाब का रुदन। पीछे मुड़ी तो देखा कि गुलाब की आंखों से गंगा जमुना बहे जा रही थी। मुख से वाणी गायब थी, परंतु आंखें बहुत कुछ कहे जा रही थी। कांपते हुए स्वर में गुलाब बोला, मुझसे तो अब तक पूरी दुनिया लड़ी है, मेरे खातिर मुझसे लड़ने वाली तुम पहली हो। अरसा हो गया कि एक रेत के कण ने जो छुआ हो मुझे, वहां तुम मुक्त गगन में उड़ रही पूरी मैली की मैली हो। सब आए, मुझे जी भर के देखा, मेरी सुंदरता की तारीफें की। मुझ पे हंसने वाली, मुझ में नुक्स निकालने वाली तुम पहली हो। मैं थक गया हूं दोस्त से दिखने वाले दुश्मनों के बीच में रह के। हैरान हूं, परेशान हूं कि तुम दुश्मनों से दिखती सहेली हो। चलो हो गया फैसला आज, अब टूटेगा ये कांच। और ये कहते ही गुलाब ने अपने नुकीले कांटों से तोड़ दिया पूरा मर्तबान। जीवन में पहली बार सुना टिड्डों का शोर, नदी की छलछल ने खींचा उसका ध्यान। जहां उसकी नजरें सकपकाई इधर उधर घूम रही थी, तुरंत उस खूबसूरत तितली पे आ जमी। उस वक्त उस तितली सा सुंदर कोई ना लगा जग में उसे, ना दिखी उसमें कोई कमी। क्रोध और टूटे हुए अहम के पिघले पानी में खिला प्रेम का पुष्प आज।
सर पे जा बैठी वो तितली, ऐसे मानो गुलाब ने पहना हो कोई नीला चमकीला सा ताज। तो ये कहानी थी गंभीर से गुलाब और एक अल्हड़ सी नीली तितली की। वो गुलाब आज भी उस तितली के साथ गगन में मदमस्त होके उड़ता है। बस फर्क सिर्फ इतना है कि ना वो मुरझाता है, ना उसकी सुगंध गायब होती है, और अब तो उसकी पंखुड़ियां भी नीली हो गई है, मानो जैसे कि वो अमर सा हो गया हो। राधे राधे।